देखिए कितने गजब तरीके से ये आदमी अपनी भेड़ों को फार्म में व्यवस्थित करता है। ध्यान से देखने पर आपको यहाँ 2 कुत्ते नजर आ जाएंगे जिनके हाथों में असल जिम्मेदारी है। जैसे ही आदमी अपनी कार से निकलकर फार्म पर एंटर करता है, ये सबसे पहले फार्म गेट को बंद कर देता है और ये काम एक सिग्नल की तरह है जिससे इन कुत्तों की ड्यूटी एक्टिवेट हो जाती है। भेड़ें अलग अलग डायरेक्शन में डिवाइड होकर 2 ग्रुप्स की शक्ल ले लेती हैं। आप देख ही सकते हैं आदमी का काम सिर्फ गेट खोलने का है, बाकी आगे की प्रोसेस इन डॉग्स को अच्छे से पता है। ये दोनों कुत्ते अपना जॉब तब तक करते हैं जब तक एक भी भेड़ यहाँ बाकी ना बचे।